नमस्कार दोस्तों, चलो आज हम आपको दिखाएंगे हैमर के कारण कैसे चेंज करते हैं। चेंज करने के लिए सबसे पहले हमें ये निकालना होता है। कई बार हमारे पे निकलता नहीं है, किस तरह निकालते हैं। और आपने जब हैमर मशीन खोली होगी दोस्तों 26 mm की हमारी, ये खुलती नहीं है। चलो मैं खोलने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा, सबसे आसान तरीका दोस्तों। चलो देखो किस तरह निकालना है। ये देखो दोनों साइड मूवमेंट होता है, उल्टे सीधे चक्कर होते हैं दोस्तों इसके। तो हमें क्या करना है, सेंटर में लेकर आना है। सेंटर में ये दो पत्ती दिख रही होंगी आपको, लगे हैं स्प्रिंग दोनों साइड, ठीक है। इस तरीके से हम ये सेंटर में ले आएंगे, सेंटर में लाके और इस तरह हिला हिला के से ऊपर की तरफ खींचना। देखो ठीक है दोस्तों, निकला कार्बन चेंज करने के लिए कार्बन को पीछे निकाल लेंगे। देखो मैंने अभी नहीं चेंज करी है, मुझे निकालने में बहुत दिक्कत आई थी। वो तो अपना दिमाग लगाते दोस्तों धीरे धीरे मैंने निकाल लिया था। तो आपको बता दिया। और डालने का तरीका सेम इसी तरीके से, इन कार्बन को पीछे खींच देंगे दोनों साइड से इस तरीके से और बीच में रखेंगे, जैसे हमने बीच में से सेंटर में से निकाली थी सेम उसी तरीके से। ठीक है दोस्तों, तो कैसी लगी जानकारी।